तो आज मिंत्रा से कुछ पार्सल डिलीवर हुए हैं बहुत ज्यादा सस्ते में। तो फटाफट इस पहले पैकेट को ओपन करते हैं। बाकी हमेशा की तरह इसका डीलर को टेलीग्राम चैनल पर ही बता दिया था। टेलीग्राम एप्लीकेशन ओपन करके वहाँ पे सर्च करोगे शॉप टॉप या कपड़ा शॉपिंग चैनल देखने को मिल जाएगा, जहाँ आपको दिन भर बेस्ट शॉपिंग डील्स मिलते रहते हैं। उसके बाद ये मग सेट निकल के आ रहा है। ये है अंदर मग सेट। बाकी इसके एमआरपी की बात है तो वो है 385 रुपीज, लेकिन ये पड़ा से पहुंचे 140 रुपए का। और ये पास मुझे कल डिलीवर हुआ था मिंत्रा से। तो इसके अंदर से एक ग्लास कंटेनर निकल के आ रहा है। इसका भी यहाँ पे जो एमआरपी काफी ज्यादा है और ये भी मुझे सिर्फ 80 रुपए में यूट्यूब को होम पेज पर ही दे दिया है।